आज हम बात करेंगे कोल्ड एंड कफ पे। आज का जो ये मौसम है परिवर्तन होने के लिए जो विंटर से समर की तरफ जाता है, तो हम लोगों को जनरली कोल्ड कफ, जो एलर्जिक है उनको नाक बहना या नाक बंद होना, ये समस्याओं के लिए न्यूरोथेरेपी का एक ट्रीटमेंट है जिसे हम मेडुला ट्रीटमेंट कहते हैं, वो हम आज आपको बताएंगे। सबसे पहले आपने क्रीम लेना है और आपके कान के यहाँ पे, यहाँ से यहाँ तक, दूसरा यहाँ से यहाँ तक इसको लगाना है। उसके बाद आपका राइट हैंड लेना है और आपके जो लेफ़्ट कान है उस पर रखना है। यहाँ पर ये जो एरिया है ना, यहाँ से ये जो बोन आती है यहाँ तक आपने घिसना है। कितनी बार घिसेंगे? 10 बार। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। उसके बाद लेफ़्ट हैंड लेंगे और सेम कान के यहीं पे रखेंगे, यहाँ से यहाँ तक घिसेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। उसके बाद आपने 30 सेकंड का ब्रेक देना है। ये ब्रेक इसलिए होता है क्योंकि आपने एक क्रेनियल कोई न्यूरोट्रांसमीटर या आपने किसी चीज़ को एक्टिवेट किया, तो उसको थोड़ा सा टाइम देना है कि वो अपना काम करे। तो 30 सेकंड्स का हमने ब्रेक लिया है। उसके बाद वापस से हम 30 टाइम्स घिसेंगे सेम राइट हैंड को लेफ़्ट कान में। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30। सेम यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30। अगेन आपने ब्रेक देना है और आपने वापस से 30 सेकंड का ब्रेक दीजिएगा। उसके बीच में मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा, इससे आप ठीक होते हैं तो आप प्लीज़ कमेंट करें, और दूसरा आप लोगों को शेयर करें, आप अपने परिवार में शेयर करें। इससे आपको पता चलेगा कि बिना दवाइयों की भी कोई उपचार होती है, जिसे हम न्यूरोथेरेपी कहते हैं, जो कि डॉक्टर लाजपत राय मेहरा जी की अद्भुत देन है इस संसार को। सिर्फ भारत में ही नहीं, ये बाकी देशों में भी चल रहा है, और क्यों ना हम इसका इस्तेमाल करके बिना दवाइयों के, साइड इफ़ेक्ट्स के, हम साइड बेनिफिट्स लें। अब हम वापस से करेंगे 10। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। इतना आप करेंगे तो आपके देखेंगे आप थोड़ी देर में आप में थोड़ा सा चेंज आया है। वो चेंज को नोट करिए। इसको आप दिन में 3-4 बार भी कर सकते हैं, मतलब गैप कम से कम आप रख सकते हैं 1 आवर to 2 आवर का। अदरवाइज़ आप इसको रिपीट कर सकते हैं। वो है 10 देन 30 एंड देन अगेन 10। तो इस तरीके से इस ट्रीटमेंट को किया जाता है। ये सिर्फ आपकी जो कोल्ड एंड कफ होता है, छींकें आती है लोगों को एक रूम से दूसरे रूम में जाने के लिए, सुबह उठते ही छींकें आती है, उसके लिए एक और चीज़ कर सकते हैं आप। ये जो नॉस्ट्रल होता है ना, ये इसको अच्छी तरह से पकड़िए, छोड़िए, पकड़िए, छोड़िए, पकड़िए, छोड़िए। इस तरीके से आप है ना 5-6 बार करेंगे तो आपका वो जो सेंसेशन होता है ना जिससे कि आप छींकते हैं, वो कम हो जाएगा। Thank you. Please share this video.